इन दिनों इंदौर रेलवे स्टेशन सहित रतलाम रेलवे मंडल के सभी स्टेशनों पर स्वच्छता पखवाड़ा चलाया जा रहा है, जिसके तहत स्वच्छता के प्रति यात्रियों को जागरूक किया जा रहा है। रेलवे में चल रहे स्वच्छता पखवाड़े के तहत रोजाना स्टेशन पर साफ सफाई की जा रही है। रेलवे के सफाई आंदोलन में कई सेवाभावी संस्थाएं भी जुड़ी हुई है। नागरिकों को स्वच्छता के प्रति जागरूक करने के लिए मंगलवार को इंदौर रेलवे स्टेशन पर एक नुक्कड़ नाटक खेला गया। ये नाटक एनएसएस के सदस्यों ने पेश किया था, जिसमें स्वच्छता पखवाड़े के नाम पर फोटोबाजी करने वाले लोगों पर भी तगड़ा प्रहार किया गया है। वहीं स्वच्छता पखवाड़े के तहत रेलवे कॉलोनी में भी अभियान चलाकर नागरिकों को स्वच्छता के प्रति जागरूक किया गया। पखवाड़ा के तहत सफाई अभियान चलाया गया, जिसमें कि आज कॉलोनी और लोगों को समझाइश का प्लानिंग था। आज पूरे डिवीजन के सभी स्टेशन उज्जैन, देवास, रतलाम, चित्तौड़ सहित बहुत सारे स्टेशनों पे ये सफाई अभियान चलाया गया और कॉलोनी को साफ किया गया। कॉलोनी में जो गंदगी थी उसको हटाया गया, जहां भी गार्बेज पड़ा हुआ था उसको साफ किया गया। साथ में रेलवे कॉलोनी के लोगों को समझाइश दी गई कि रेलवे कॉलोनी को आप स्वच्छ रखें तो आप भी स्वस्थ रहेंगे। इसके साथ में इंदौर स्टेशन पे एनएसएस के स्टूडेंट्स के द्वारा एक नुक्कड़ नाटक का आयोजन किया गया, जिसमें कि उन्होंने यात्रियों को काफी अच्छे से नुक्कड़ नाटक के द्वारा समझाइश दी। रेलवे का ये स्वच्छता अभियान आगे भी सतत जारी रहेगा।